नमस्कार सांगमाने ओम ब्लॉग्स को मु स्वागत करुछि। मु अनिल। ऋतु परिवर्तन अनुसार मनुष्य मान शरीर में बहुत प्रकार परिवर्तन देखा दिए, जेमिति कि ठंडा, खास, जर किंबा बेले बेले छाती रे दरज मध्य हुए। आपण माने जानिचंती कि ए सबु रोगर औषध आमे आम निज घरे प्रस्तुत करि परिबा। ताहले डेरी न करी चलंतु आज आमे प्रस्तुत करवा ठंडा, खास, जर, कफ पाई घरोई औषध। प्रथमे अदा को ग्राइंडिंग करी 100 ml अदा रस नियंतु। तुलसी पत्र को ग्राइंडिंग करी तुलसी रस 50 ml नियंतु। महू आपण 200 ml नियंतु। पान पत्र रस को पेस्ट करी 50 ml नियंतु। आपण माने जदि चाहिए ताले अदा, तुलसी, महू एवं पानपत्र एकाठी गोटे जगह ग्राइंडिंग करि परिबे। अदा, तुलसी, महू एवं पानपत्र को आपण एक साथ ग्राइंडिंग करि दियंतु एवं गोटे काच सीसा रे आपण ताको रखि परिबे। आवश्यक स्थले जदि क्वांटिटी अधिक हो जाए ताहले आपण ताको फ्रिज रे रखि मध्ये व्यवहार करि परिबे। जदि आपण बाहर रखन्ते ताहले मध्ये किछि असुविधा नाही। मन रखु सेहुलू 20 वर्ष ऊर्ध्व पिला मानकु आपण 2 ରୁ 4 चमच दिन को 2 थर आपण दे परिबे। अल्प उषुम पानी रे ताहा आपण पीबा को देबे। सेहुल वर्षर कम पिला को 1 ରୁ 2 चमच देबे। देखिबे तांकर ठंडा, जर, खास, कफ धीरे धीरे कमी कमी लगिवो। ताहले डेरी न करी आज ही प्रस्तुत करंतु एही प्रणाली को। आम ओम ब्लॉग्स चैनल को आपण लाइक, सब्सक्राइब करने को जमार भी भूलिबेनी।